टिंकू की दादी अकेले अकेले चुपके से बैठकर हॉर्लिक्स खा रही थी। तभी वहां पर टिंकू आ जाता है। उसे हॉर्लिक्स देखकर बहुत ही मन करने लगता है हॉर्लिक्स खाने का। तो वो दादी से बोलने लगता है कि दादी मुझे भी हॉर्लिक्स दे दो ना, क्योंकि मुझे भी खाने का मन कर रहा है। तभी उसकी दादी बोलती हैं कि टिंकू, जब मैं कुछ खा रही होती हूँ तब तू मत आया कर, जब मैं खाती हूँ तभी तू आ जाता है यहाँ पर। जा, मैं तुझे नहीं देने वाली हॉर्लिक्स, लेकिन एक शर्त पे दूंगी। जो ये वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तभी दूंगी।